ओफो। मम्मी आपको तो बहुत खांसी आ रही है। ये खांसी का इलाज चाय से नहीं होने वाला है, मेरे पास एक हैक है। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ठीक है, बना दो। ठीक है। देखो, खांसी को दूर करने वाले इस हैक में क्या करते हैं, अदरक को लेके साफ करके ग्रेट कर लो। फिर ग्रेटेड अदरक का रस दबा दबा कर निकाल लो। फिर रस में डालो हनी और फिर इन दोनों को गर्म कर लो अच्छे से। लीजिए मम्मी, पी लीजिए। ये क्या लगा हुआ है? हाँ, देखो तू कैसा बना है। गरम है प्लेट, बहुत गरम है। आहा, बहुत अच्छा है बेटा। Wow! हम्म। गले में आराम मिला। चलो अपना काम कर लेती हूँ फिर से। खराश सारी खांसी और खराश सारी गायब हो गई एकदम से। बहुत अच्छा बनाया था। हैक अच्छा था, लेकिन अब से तुम जब भी मेरी खांसी होगी तब ये वाला दवाई बनाना, ठीक है? क्या मैं हमेशा आपके लिए ये वाला हैक बनाऊं? ओह नो, फालतू ही बना दिया। इसे कहते हैं अपने ही पैरों पे कुल्हाड़ी मारना। बहुत अच्छा था। चलो सब्जी काटने जा रहे हैं।